वेलकम बैक टू माय चैनल गाइस। तो दोस्तों आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ फैंटास्टिक फोर फर्स्ट स्टेप मूवी के बारे में। तो दोस्तों मैं ये कह सकता हूँ कि मूवी में जो कास्टिंग है वो कास्टिंग भी मेरे को बढ़िया नहीं लगी। ऊपर से जो इनकी एक्टिंग है, परफॉर्मेंस है, वो भी उस लेवल की मेरे को देखने को नहीं मिली। मूवी का जो प्लॉट है कि भाई ये स्पेस में गए थे, इनके साथ थोड़ा सीन सपाटा हो गया जिसकी वजह से पावर आई और ये बन गए भाई फैंटास्टिक फोर। लेकिन इसके बाद जब मूवी आ गई, मतलब ये था तो दोस्तों ये जो था ये तो हो गया पास्ट। लेकिन अब क्या होता है कि दोस्तों जो रिचर्ड्स की वाइफ है ये प्रेग्नेंट हो जाती है और उनका जो लड़का है वो पहली बार शायद हुआ है, मतलब काफी टाइम से ट्राई कर रहे थे, नहीं हो रहा था, अब हुआ है। तो वो शायद कहीं ना कहीं काफी ज्यादा स्पेशल है शायद। तो फिर सिल्वर सर्फर आती है, वो बोलती है भाई तुम्हारा जो प्लेनेट है वो खत्म होने वाला है, गैलेक्टस आ रहा है। फिर ये लोग जाते हैं और जाके देखते हैं भाई के कौन है गैलेक्टस, कैसा है गैलेक्टस। गैलेक्टस जब देखने को मिलता है वो बोलता है भाई मेरे को बच्चा दे दो और मैं तुम्हारा प्लेनेट जो तुम्हारा प्लेनेट है वो मैं छोड़ दूंगा। लेकिन फिर ऐसा नहीं होता, दोनों में अनबन हो जाती है, डील नहीं हो पाती। तो फिर जो है गैलेक्टस आता है, लड़ाई होती है भाई, और लड़ाई भी मेरे को उस लेवल की देखने को नहीं मिली। इस मूवी से भाई मैं टोटली डिसअपॉइंट हूँ हर एक चीज को लेकर, चाहे वो कि कोई भी चीज हो भाई, चाहे ठीक है पावर को लेकर आप बात कर लो, डायरेक्शन को लेकर या फिर मूवी की स्टोरी को लेकर, हर एक चीज में ये मूवी मेरे को फेल होती हुई नजर आ रही है। क्यों भाई? हो सकता है अगर आपने ये मूवी पहली बार देखी हो या फिर कंटिन्यू मल्टीपल देखी हो तो आप मेरी बात से जस्टिफाई, मतलब आपको सही नहीं लग रहा होगा। लेकिन मैं कहूँ कि दोस्तों आप पहले की फैंटास्टिक फोर देखो, जिसमें भाई जिस बंदे ने कैप्टन अमेरिका का रोल प्ले करा था, उस बंदे ने भाई आग वाले बंदे का रोल प्ले करा था। और भाई उसमें चाहे डॉक्टर डूम को ले लो, सिल्वर सर्फर को ले लो, चाहे रीड रिचर्ड्स को ले लो, तो भाई सबकी परफॉर्मेंस, एक्टिंग, स्टोरी सब एकदम नेक्स्ट लेवल। और जो गैलेक्टस अपीयर हुआ था भाई वो भी एक नेक्स्ट लेवल का ही देखने को मिला था। लेकिन इसके अंदर गैलेक्टस ही मेरे को काफी बढ़िया लगा। सिर्फ गैलेक्टस को अगर मैं साइड कर दूं तो बाकी चीजें मेरे को एकदम बेकार लगी। यहाँ तक कि रीड रिचर्ड्स जो भाई एकदम मल्टीपल भाई लूफी की टाइप, अगर आप वन पीस देखा तो आप लूफी को जानते होगे भाई, बंदे पर वैसी वाली पावर है। लेकिन कुछ भी नहीं भाई, वो कीड़े की तरह उसे खींच के फेंक देता है, बस कुछ भी नहीं है। और भाई क्या मतलब, मेरे को ये लव स्टोरी का एंगल थोड़ा जो है समझ नहीं आता कि भाई एक जलता हुआ इंसान एक स्टील की लड़की पे भाई लाइन लाइन मार रहे हैं, सिल्वर सर्फर पे भाई फीमेल वाली है। तो ये चीजें मेरे को मूवी के अंदर ऐसे ड्रामेबाजी बढ़िया लगती नहीं है। बाकी गैलेक्टस के लिए मैं ज्यादा एक्साइटेड था, उस बंदे को भी भाई मैं देख रहा हूँ कि एक लड़की ही भाई धक्का दे रही है, फेंक दे रही है, जबकि भाई वो प्लेनेट खाता है। तो गैलेक्टस को काफी ज्यादा कम पावर के साथ दिखाया गया, मतलब भाई विलेन में ही दम नहीं तो स्टोरी में कहाँ से दम आएगा। ओवरऑल मैं खाली ये कह सकता हूँ कि मूवी का जो पोस्ट क्रेडिट सीन है, जिसके अंदर भाई अपने को डॉक्टर डूम का एक छोटा सा अपीयरेंस देखने को मिलता है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि भाई वो सीन मैं कहना चाहूंगा पूरी मूवी की जान है। उस सीन को अगर साइड कर दो पूरी मूवी खराब है मेरे हिसाब से। क्योंकि भाई डॉक्टर डूम एक बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड कैरेक्टर है, और जिसके पास मल्टीपल जो है पावर होती है, और एक टाइम पे भाई वो गॉड भी बन जाता है। और मार्वल का मोस्ट पावरफुल विलन में से एक डॉक्टर डूम है। और इसका रोल जो है इसका रोल जो है रॉबर्ट डाउनी जूनियर ही करेंगे फ्यूचर में। लेकिन फेस रिवील नहीं करा गया। बस ये चीज पता चलती है भाई लड़के जो उनका बच्चा था उसके अंदर गामा रेडिएशन होती है, और उस गामा पावर को खाकर भाई गैलेक्टस की भूख शांत हो जाती। और शायद इसीलिए जो है डॉक्टर डूम आता है, लेकिन 5 साल बाद। तो मैं ये कह सकता हूँ कि दोस्तों मेरे को उतनी बढ़िया मूवी नहीं लगी। अगर मैं मूवी के हिसाब से देखूं भाई, इंडियन मूवी बहुत बढ़िया धमाल कर रही है कंपेयर टू देम। हॉलीवुड भाई अब लगातार सिर्फ डिसअपॉइंट करता जा रहा है मेरे को। इनमें अब पहले वाली वो बात नहीं रही। लेकिन भाई मैं कह सकता हूँ भाई इंडियन सिनेमा जो अब जो इसकी ग्रोथ चल रही है वो एकदम बहुत नेक्स्ट लेवल की है। चाहे आप धुरंधर देख लो, दी राजा साहब देख लो, और ये तो खाली अभी लेवल लिमिटेड चल रहा है। अभी वॉर 2, कूली और मल्टीपल मूवीज आने वाली है। चाहे आप SSMB29 ले लो, एटलीस्ट 6 ले लो, रामायण ले लो, मल्टीपल मूवीज। तो इंडियन सिनेमा ऊपर की तरफ जा रहा है और भाई ये ऊपर से नीचे आ रहे हैं। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।